नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल हिंदी गुरु में। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला किस तरह से आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी, तो ऑलरेडी सबके मोबाइल में होता ही है। तो हम चलते हैं, सबसे पहले चलते हैं क्रोम ब्राउज़र में। और यहाँ पर लिखेंगे यूट्यूब म्यूजिक लाइब्रेरी ना लिखकर सर्च करेंगे। इसको डेस्कटॉप मोड में हम कर लेंगे। ये जो कोने पर 3 बिंदु दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप साइड इस पर क्लिक कर लेंगे हम। और जो सबसे फर्स्ट पे है, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो दोस्तों, हमारे सामने ऐसा इस पर गेट द ये दिख रहा है। तो जो आप सबसे नीचे देखेंगे कंटिन्यू टू स्टूडियो, इस पर हम क्लिक करना है। और दोस्तों, आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल गया। तो देखिए आप फ्री म्यूजिक साउंड इफेक्ट और अट्रैक्ट। तो हमें साउंड इफेक्ट हमें चाहिए, तो हम साउंड इफेक्ट क्लिक करेंगे। आपको ये भी चूज़ करना है किस कैटेगरी का आपको साउंड इफेक्ट चाहिए। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, सर्च ऑन फिल्टर लाइब्रेरी, इस पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ से कैटेगरी चूज़ कर लेते हैं। कैटेगरी क्लिक करेंगे और जो भी हमें चाहिए, देखिए इतना सारे हमारे सामने कैटेगरी खुल गई। अलार्म से एम्बिलियंस, एनिमल्स, कार्टून, क्रोड्स, डॉट्स, इमरजेंसी, फ्लेवर, हॉनर्स, हाउस फ्लोर। तो तमाम चीज़ें आपके सामने ऐसे शो हो गया। तो दोस्तों, इसमें से आपको जो भी चाहना है, वाटर का हो गया, अलार्म हो गया, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। स्पोर्ट्स का हो गया, टूल्स का हो गया। तो हम आपको बताते हैं, वाटर का दिखाते हैं आपको। इस पर क्लिक कर, जो भी आपको चाहिए आप मतलब सेलेक्ट करके अप्लाई कर लीजिएगा। तो 2-3 ऑप्शन हम सेलेक्ट करके अप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों, हमारे सामने ऐसा आ जाएगा। तो ये जो भी जितने साउंड इफेक्ट हैं यहाँ पे आ गए हैं। तो आप यहाँ चला करके, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे चल भी रहा होगा, आपको सुनाई देगा अगर नहीं, यहाँ पे चल रहा है। तो अब आप यहाँ सुन के आप डाउनलोड आराम से कर सकते हैं। आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं ये कितने MB का, कितने साइज़ का है, ये आपको दिखाएगा। तो दोस्तों, ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, कमेंट में प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। और मेरे चैनल पे आप नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पे क्लिक करें, ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको जाए। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।